आवाज़ ही काफ़ी रहेगी आपके दिलों तक पहुंचने के लिए। वाह, क्या बात। हाँ। ये गाना है हेट्रेड और गुस्से के बारे में। क्रैनबेरीज का ज़ॉम्बी गाना है। उसका मतलब ये है कि हेट्रेड और गुस्सा कई बार बाहर नहीं होता है, वो सब हमारे दिमाग के अंदर ही है। और इस पे उन्होंने वो गाना लिखा था जब बहुत वॉर वगैरह हो रहा था, तो वो सिंगर को अफेक्ट हुआ था इतना वायलेंस देखकर, तो उन्होंने ये लिखा। Another head hangs slowly, child is slowly taken, and the violence goes at silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. In your head, zombie, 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 ay, ay. What's in your head? In your head, zombie, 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 ay, ay. पता नहीं, मतलब ये कहानी मैंने खुद लिखी हुई है। और एक बार ऐसी बैठी थी तो मैंने सोचा कि अगर किसी से प्यार होता है तो उसके लिए खुद का नेचर कितना बदलना जाना चाहिए, मतलब किस हद तक उस इंसान के लिए हमने खुद को बदलना चाहिए। तो उस पर ही मैंने ये कहानी लिखी थी। तो एक बार एक नदी होती है, बहुत ही ज़्यादा मस्तीखोर, चंचल, एकदम चमका, मतलब उसमें एक चमक होती है। जब वो बहती है तब फूल खिल उठते हैं, सारे जो एनिमल्स है उसके पानी में नाचते हैं। और वो उसका जो बेसिक नेचर होता है वो यही होता है कि वो पूरी दुनिया एक्सप्लोर करना चाहती है। वो इधर से बहती है, उधर से बहती है, हर जगह से बस बहती ही रहती है, नए रास्ते ढूंढती है। और फिर एक बार ये नदी को प्यार होता है एक पहाड़ से। पहाड़ बहुत बड़ा, विशाल, ऐसे मतलब एकदम अपोजिट। वो हम बोलते हैं ना, मतलब जो चीज़ हम में कम होती है वो किसी और में दिखाई अगर दे जाए तो उससे एकदम ही मतलब प्यार हो जाता है। वैसे ही नदी और पहाड़ को भी नदी को देखते ही बहुत ज़्यादा प्यार हो जाता है, क्योंकि उसमें वो चंचलता और वो फ्लो करने का जो एक नेचर था वो नहीं था। तो बहुत दिन तक पहाड़ और नदी दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। काफ़ी वक्त वो उन्हें लगता है बस अब उन्हें दुनिया में और कुछ चाहिए ही नहीं, बस एक दूसरे का साथ मिल जाए, उतना ही काफ़ी है। और नदी पूरा टाइम मतलब पहाड़ के आसपास उसके पैरों में ऐसे बहती है जैसे उसे गले लगा रही हो। और पहाड़ भी उसकी सारी बातें सुनता है, उसकी जो उसने दुनिया एक्सप्लोर की है उसकी सारी कहानियाँ सुनता है बिना बोर हुए। और ऐसे ही कई दिन बीत जाते हैं, दोनों बहुत अच्छे से रहते हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम रहता है, दोनों अपना नेचर, पहाड़ का तो नेचर था कि वहीं रुक जाना, लेकिन नदी अपने नेचर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर रही होती है। उसका नेचर था कि वो बहते रहे, लेकिन पहाड़ के साथ रहने के लिए वो उसका नेचर कॉम्प्रोमाइज़ करके बहना बंद कर देती है। धीरे धीरे मतलब फूल खिलना बंद हो जाता है, कोई एनिमल्स उसके पानी में आकर अब नाच नहीं रहा है, कोई इंसान उससे देखकर खुश नहीं हो रहा है, उसने हंसना बंद कर दिया, एकदम शांत हो गई है कि अब पहाड़ से प्यार हो गया तो उसके जैसा ही मतलब खुद का नेचर चेंज करके उसके साथ जितना टाइम हो सके बिताए। और इससे पहले कि उसे एहसास हो, वो नदी से एक कीचड़ भरी लेक बन जाती है। और जब पहाड़ को ये देखकर समझता है कि करके अब वो नदी वो रही नहीं जिससे उसे प्यार हुआ था,
वो बहुत दुखी होता है, मतलब वो नहीं चाहता कि वो उसके नेचर को बदल के उसको पकड़ कर रखे। तो वो उससे बोलता है कि तुम अपना नेचर मत चेंज करो, तुम वापस बहो। मतलब मैं तुम्हें ऐसे देख ही नहीं सकता हूँ, तुम्हारी हंसी खो गई है, तुम रहना बंद कर चुकी हो वगैरह। और फिर अभी इतने सालों बाद नदी जब बही नहीं थी तो उसका मोमेंटम लूज हो चुका होता है, वो वापस चाहकर भी वो बह नहीं पाती है। तो पहाड़ खुद के अंदर एक ऐसा भूकंप लाता है और 2 हिस्सों में बट जाता है। ऐसा लगता है कि उसका दिल वो चीर रहा है नदी को वापस अपना मोमेंटम देने के लिए। और फिर नदी उसके दिल से गुजरते हुए जब बहती है तो वो ऐसा बहती है कि फूल फिर खिल उठते हैं, वापस एनिमल्स उसके पानी में नाचने गाने लगते हैं, लोग वापस उसे देखकर हंसने लगते हैं। वो मुड़कर पहाड़ को देखती है और पहाड़ अभी भी वही होता है। वो मुस्कुराते हुए नदी को बोलता है कि तुम बहो। और जब किसी से प्यार होता है तो असली प्यार तो यही होता है कि हम उसे इतना आज़ाद कर दे सामने वाले को कि वो खुद बन जाए और उसे बांध कर रखने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। क्या